हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। आज मैं जिस टॉपिक पर बात करने वाला हूँ टॉपिक है कि अगर आप भी अपने फ़ोन के मोबाइल से गाना सुनते हैं, वीडियो देखते हैं, कुछ भी करते हैं और आवाज़ नहीं रहता है, साउंड प्रॉब्लम होता है, सभी का यही प्रॉब्लम होता है कि भाई मेरे फ़ोन में तो आवाज़ ही नहीं है, बहुत कम आवाज़ है, तो क्या करें। तो क्या करना है जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिरी तक देखना पड़ेगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो PR ट्रिक चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब करके यहाँ से ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि हमारा आने वाला नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। यहाँ से वीडियो को लाइक कर देना है, यहाँ से शेयर पर टच करके फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए, ताकि जो आपके दोस्त लोग भी होंगे वो भी इस ट्रिक की मदद से अपने फ़ोन के साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर पाएंगे। यहाँ से प्यारा सा कमेंट कर देना है, नाइस वगैरह लिख कर। चलिए मैं बताता हूँ कैसे होगा। सिंपली अपने फ़ोन के प्ले स्टोर पर चलना है। ओके, प्ले स्टोर पर चलने के बाद आना है यहाँ पे वॉल्यूम बूस्टर, साउंड बूस्टर लिख के यहाँ पे सिंपली सर्च कर देना है। ओके, सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारा फीचर मिल जाएगा। जी नीचे स्किप करके जाइएगा तो बहुत सारा फीचर मिल जाएगा। सिंपली अपने फ़ोन में एक ऐप्स को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। देख सकते हैं 200% यहाँ पे मेरे फ़ोन में पहले से डाउनलोड है, देख सकते हैं। इसका लास्ट अपडेट है 3 दिसंबर 2022 के 5-7 दिन पहले का इसका अपडेट भी है, देख सकते हैं। रेटिंग वगैरह भी दिखा देता है, रेटिंग भी 3+ है, डाउनलोड भी 5 मिलियन है। समझ सकते हैं 50 लाख लोग इसका यूज कर रहे हैं, तो कितना बढ़िया एप्स होगा। तो चलिए मैं दिखाता हूँ कैसे होगा। तो सिंपली अपने फ़ोन में इस ऐप्स को इंस्टॉल कर लेना है। फ्री का ऐप्स है, कोई पैसा वगैरह नहीं लगता है। आप लोग भी अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिएगा, देख सकते हैं। चलिए मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ। सिंपली यहाँ पर इसको ओपन करना है। ओके, ओपन करने के बाद इस तरह से आपके फ़ोन में आ जाएगा, देख सकते हैं। आप इसमें से जिसको यूज करना चाहते हैं इसको कर लीजिए। सिंपली मैं इसको ले रहा हूँ। ओके, यहाँ से अलाउ परमिशन मांग रहा है, यहाँ से अलाउ कर देना है। अलाउ परमिशन आने के बाद आपको सिंपली ऐड वगैरह आएगा तो उसको कट कर देना है। देख सकते हैं यहाँ से 30% जितना आप साउंड रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं, 60%, 100%। सिंपली यहाँ से आप 175 तक जा सकते हैं। यहाँ से मैक्स यहाँ पे भी जा सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद इतना ज़्यादा नहीं बढ़ाइएगा, ताकि आपका स्पीकर भी फटने का डर रहता है ज़्यादा बढ़ाने के बाद। यहाँ से 125 पे सिंपली मैं ला रहा हूँ। उसके बाद यहाँ से सेटिंग वगैरह भी अगर जाना चाहते हैं तो आप सेटिंग वगैरह भी जा सकते हैं। सेटिंग भी देख सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं बहुत सारा फीचर, थीम वगैरह मिल रहा है, सेटिंग वगैरह, रोटेट है, वाइब्रेशन है, जो भी आप करना चाहते हैं। इसके बाद सिंपली आप भी अपने फ़ोन में कर पाइएगा। सिंपली आप एक गाना को अगर बजाकर चेक कर लीजिएगा कि मेरे फ़ोन में आवाज़ बढ़ा है, 100% गारंटी है कि आपके फ़ोन में आवाज़ बढ़ेगा। तो चलिए मैं उम्मीद कर रहा हूँ दोस्तों कि इस ट्रिक की मदद से आप भी अपने फ़ोन के साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर पाइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।